अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी सफ़ीर माइक वॉल्स ने सलामती कौंसिल को बताया है कि गजा में अमन बरकरार रखने के लिए शराकतदार ममालिक के फौजी और दीगर एहलकार पहुंचने वाले हैं। उनके मुताबिक युगांडा, मराकश और कजाकिस्तान ने बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स के लिए हजारों फौजी फराहम करने की पेशकश की है, अगरचे तैनाती का अमल वाशिंगटन की ख्वाहिश के मुताबिक तेज नहीं है। बोर्ड ऑफ पीस के डायरेक्टर जनरल ने कहा कि हमास और दीगर फलस्तीनी धड़ों ने एक ऐसे रोड मैप को कबूल किया है जिसके तहत वो अपने हथियार हवाले करेंगे और हुकूमती इख्तियार अक़वाम मुत्तहिदा से तस्लीम शुदा अबूरी इंतजामिया को मुंतकिल किया जाएगा। इसराइल ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि गजा की तामीर नौ से पहले हमास को गैर मुसल्लह करना जरूरी है, जबकि रूस ने इसराइल पर हमलावर इक़दामात कबूल न करने का इल्जाम लगाया है। इसके बाद बात करेंगे नेपाल में चीन के तबत से मुल्हिका हमालियाई सरहदी इलाके में तबाहकुन सैलाब से कम 157 अफराद हलाक हो गए हैं, जबकि सैकड़ों सयाह अब भी लापता हैं। हुकाम के मुताबिक बुध 26 अगस्त को मिट्टी और चट्टानों का बड़ा तोदा दरिया में गिरने से पानी, मिट्टी और मलबे का शदीद रेला आबादियों में दाखिल हो गया। वज़ीर आज़म के दफ्तर के मुताबिक 484 सयाहों का अभी तक सुराग नहीं मिल सका, जिनमें 391 गैर मुल्की और 93 नेपाली शहरी शामिल हैं। लापता गैर मुल्कियों में 100 से ज्यादा भारतीय, 3 अमरीकी और 12 बरतानवी शहरी भी शामिल हैं। इमदादी टीमें हेलीकॉप्टरों और जमीनी एहलकारों की मदद से मुतासरा इलाकों तक पहुंचने की कोशिश कर रही हैं, ताहम दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्ते और तबाहशुदा सड़कें कार्रवाइयों में रुकावट बन रही हैं। हुकाम सैलाब की असल वजह की भी तहकीकात कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने शामी डेमोक्रेटिक फोर्सेस यानी SDF की तहलील के ऐलान को शाम के सियासी और सिक्योरिटी इंतकाल के लिए अहम पेशरफ्त करार दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान स्टेफन दुजार्क ने बताया कि SDF के कमांडर मसलूम अब्दी ने फोर्स के मिशन के खात्मे और बाज़ाब्ता तहलील का ऐलान किया है। ये इक़दाम 29 जनवरी को तय पाने वाले मुआहिदे पर अमल दरामद का हिस्सा करार दिया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने मुआहिदे पर मजीद पेशरफ्त में ताउन की पेशकश की है। अक़वाम मुत्तहिदा ने जोर दिया है कि शाम में आइंदा सियासी अमल जामे होना चाहिए और मुल्क की खुद मुख्तारी, आज़ादी और इलाकाई सालमियत का मुकम्मल एहतराम किया जाना चाहिए। अब तवज्जो साबिक SDF जंगजू, ज़ेर इंतजाम इलाकों और मकामी इदारों को कौमी निज़ाम में शामिल करने के तरीक़ाकार पर मरकूज होगी। कोलंबिया के सदर ने मुल्क की नई फौजी और पुलिस क़यादत बाज़ाब्ता तौर पर मुकर्रर कर दी है। तब्दीली क़यादत की तकरीब जनरल होसे स्कूल में मुनक़्क़द हुई। सदर ने इंतखाबी मुहिम के दौरान सिक्योरिटी को अपनी अहम तरजीहात में शामिल रखा और मुसल्लह ग्रोहों और जराइम पेशा नेटवर्क के खिलाफ सख्त पॉलिसी अपनाने का वादा किया था। नई क़यादत में मेजर जनरल को नेशनल आर्मी, वाइस एडमिरल खवेर को नेशनल नेवी और मेजर जनरल ओसा को फ़ज़ाइया का कमांडर मुकर्रर किया गया है। नई क़यादत मुसल्लह ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाइयों, अहम तनसीबात के तहफ़्फ़ुज़, सरहदी सिक्योरिटी और मुतासरा इलाकों में रियासती अमल दरामद मजबूत बनाने में मरकजी किरदार अदा करेगी। अमरीकी वज़ीर दिफा पैट्रिक सिक्स ने काबुल के हामिद करज़ई बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे के एबी गेट पर 26 अगस्त 2021 के हमले के दौरान खिदमत अंजाम देने वाले मेरीन्स को ब्रोंज स्टार मेडल से नवाजा है। पेंटागन में होने वाली तकरीब इस हमले के 5 साल मुकम्मल होने पर मुनक़्क़द की गई। हमले में 13 अमरीकी फौजी एहलकार और तकरीबन 170 अफगान शहरी हलाक हुए थे। अमरीकी फौजी इनख़ला के आखिरी दिनों में हजारों अफगान शहरी हवाई अड्डे के बाहर जमा थे और मुल्क से निकलने की कोशिश कर रहे थे। तकरीब में उन फौजियों की खिदमात को सराहा गया जिन्होंने इंतहाई खतरनाक हालात में इनख़ला और सिक्योरिटी ऑपरेशन जारी रखा। इस मौका पर अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के बाद खवातीन और लड़कियों पर आयद पाबंदियों का मामला भी एक बार फिर तवज्जो का मरकज बना। लंदन की मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने सड़कों पर जराइम, खास तौर पर मोबाइल फोन छीनने की वारदातों से निपटने के लिए तेज रफ्तार इलेक्ट्रिक बाइक्स की तादाद बढ़ा दी है। पुलिस ने 20 नई ई-बाइक्स मुतारिफ कराई हैं जो 50 मील फी घंटा यानी तकरीबन 80 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार हासिल कर सकती हैं। पुलिस के मुताबिक ये बाइक्स ऐसे मकामात पर भी मुश्तबा अफराद का पीछा कर सकती हैं जहां आम गाड़ियां नहीं पहुंच सकती। पुलिस ड्रोन्स के साथ भी उन बाइक्स का इस्तेमाल कर रही है। अदद शुमार के मुताबिक मोबाइल फोन चोरी की रिपोर्ट शुदा वारदातें तकरीबन 68,000 से कम होकर 54,000 रह गई हैं। ताहम बहुत कम मकामात में मुल्जिमान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई कामयाबी से मुकम्मल हो पाती है। पुलिस का कहना है कि नई टेक्नोलॉजी फौरी रद्द-ए-अमल में बेहतर बनाने में मदद देगी। बोलिविया के सदर रोड्रिगो पास ने अर्जेंटाइन के सियासी मुशीर फर्नांडो सेरेमेडो के खिलाफ जारी तहकीकात को मुकम्मल तौर पर शफाफ रखने का वादा किया है। सेरेमेडो को सियासी मुबस्सिर
नादिया बेलर पर फायरिंग के मामले में एहतियाती हिरासत में रखा गया है। सदर पास के मुताबिक सैरी मेडो ने सदारती इंतखाबात के दूसरे मरहले में उनके साथ बैन अवी हुकूमत अमली के मुशीर के तौर पर काम किया था और बाद में हुकूमत के इब्तिदाई दौर में भी मुशीर रहे। सैरी मेडो को 18 अगस्त को हिरासत में ले लिया गया। एक रोज कबल सांता क्रूज के एक होटल में बेलर को गोली मारी गई थी, ताहम वो जिंदा बच गई। हुक्काम वाक़े, माली मामलात और दीगर शवाहिद की तहकीकात कर रहे हैं, जबकि सदर ने कहा है कि हुकूमत कानूनी अमल में मुदाखलत नहीं करेगी। ऑस्ट्रेलियाई फिजाई कंपनी कंतास ने सालाना बुनियादी मौके में मुनाफे में 14% कमी के बावजूद मुस्तकबिल की आमदनी के बारे में मुस्बत तवक्कुआत जाहिर करते हुए ऐलान किया है कि वो 2028 से अपने एयरबस A380 सुपर जंबो तैयारे मरहलावार रिटायर करना शुरू करेगी। कंपनी के मुताबिक ईंधन की बुलंद कीमतों ने मुनाफा पर दबाव डाला, जबकि जून के इख्तिताम तक सालाना बुनियादी कबल टैक्स मुनाफा 2.06 अरब ऑस्ट्रेलियाई डॉलर रहा। कंतास एयरबस और बोइंग के साथ 20 तैयारों के ऑप्शंस को पक्के ऑर्डर्स में तब्दील करने पर भी बात कर रही है, जिनमें A350 और 787 तैयारे शामिल होंगे। ये मंसूबा प्रोजेक्ट सनराइज से अलग होगा, जिसके तहत सिडनी से लंदन और न्यूयॉर्क के लिए तवील फासले की नॉन स्टॉप परवाजें शुरू की जाएंगी। ऑस्ट्रेलिया ने कहा है कि नेपाल में तबाहकुन सैलाब और लैंडस्लाइडिंग के बाद लापता करार दिए गए 34 ऑस्ट्रेलियाई शहरियों के बारे में मालूमात इंतहाई महदूद हैं। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम उन शहरियों के मकाम और खैरियत का तयन करने के लिए नेपाली हुकाम से राब्ते में हैं। वज़ीर आज़म एंथोनी अल्बानीज़ी और वज़ीर खारिजा पेनी वांग ने बताया है कि हुकूमत मज़ीद मालूमात हासिल करने और जहां मुमकिन हो कौंसलर मदद फराहम करने की कोशिश कर रही है। मुतासरा हिमालयी इलाकों में राब्तों की खराबी और दुश्वार गुजार हालात की वजह से लापता अफराद के बारे में मालूमात की तस्दीक मुकम्मल मुश्किल हो रही है। ऑस्ट्रेलिया हुकूमत ने अभी ये तस्दीक नहीं की कि ये शहरी बराह रास्त सैलाब की जद में आए हैं या सिर्फ उनसे राबता मुनक़ता है। तलाश और इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफीर नवाफ बिन सईद अल मालकी ने अपने सफारती जिम्मेदारियों की तकमील पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद में अलविदाई मुलाकात की। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म ने सऊदी सफीर को पाकिस्तान में अपनी सफारती जिम्मेदारियां कामयाबी से मुकम्मल करने पर मुबारकबाद दी और दोनों ममालिक के दरमियान गहरे बरादराना और तस्वीराती ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के लिए उनकी खिदमात को सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात बाहमी एतमाद, एहतराम और मुश्तरका इक़दार पर कायम है और सऊदी सफीर ने अपने दौर में उनके ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए अहम किरदार अदा किया। शहबाज शरीफ ने खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद और सऊदी वली अहदो वज़ीर आज़म शहजाद मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया और उनकी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के लिए सऊदी अरब की मुसलसल हिमायत और फराख दिलाना मुआवनत को सराहते हुए कहा कि मुश्किल मौक़े पर सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया। उन्होंने खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और ताउन के फ़रोग़ के लिए सऊदी अरब के किरदार को भी तारीफ की। मुलाकात में दोनों बरादर ममालिक के दरमियान दीरीन ताल्लुकात, बाहमी ताउन और मुस्तक़बिल में रवाबत को मज़ीद बढ़ाने की अहमियत पर भी गुफ्तगू हुई। सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अल मालकी ने वज़ीर आज़म और हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि उन्हें अपनी सफारती जिम्मेदारियों के दौरान पाकिस्तान में भरपूर ताउन, इज़्ज़त और मेहमान नवाजी मिली। उन्होंने पाकिस्तान में अपने क़याम को यादगार और खुशगवार तजुर्बा करार दिया और कहा कि वो पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत देखने के ख्वाहिशमंद हैं। सऊदी सफीर ने दोनों ममालिक के दरमियान भाईचारे और बाहमी एतमाद को कीमती असासा करार देते हुए मुस्तक़बिल में भी उन ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए अपना किरदार जारी रखने के अज़म का इजहार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नवाफ बिन सईद अल मालकी की खिदमात को कदर की निगाह से देखते हुए उनके मुस्तक़बिल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और उम्मीद जाहिर की कि वो आइंदा भी पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दोस्ती और ताउन के फ़रोग़ में मस्बत किरदार अदा करते रहेंगे। वज़ीर आज़म ने इस मौका पर इस एतमाद का भी इजहार किया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान सियासी, इक़्तिसादी, तजारती और अवामी सतह के रवाबित आने वाले अरसे में मज़ीद वसअत इख्तियार करेंगे और दोनों मुल्क बाहमी मफाद के शोबे में ताउन जारी रखेंगे।